house. Once again, I would like to take the privilege to welcome you all. On behalf of सिंह फैमिली आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से सिंह फैमिली के इस वेडिंग सेरेमनी में, जहां आज ऋषभ और कृति की शादी होगी और ये दोनों एक दूसरे का साथ 7 जन्मों के लिए बांध लेंगे. सो यस, वी आर ऑल सेट एज वी ऑल कैन सी कि यहाँ पे लॉन में बहुत ही हलचल है क्योंकि हमारे ग्रूम एंड ब्राइड दोनों ही रेडी है एंट्री के लिए. एंड आई कैन सी द ब्यूटीफुल फेसेस ऑल अराउंड मी, सबको मैं देख सकती हूँ. सो आई रिक्वेस्ट, यहाँ पे ना ये ग्रूम साइड की एंट्री है. सो ग्रूम साइड से जितने लोग हैं वो इस साइड आ जाइए एंड फ्रॉम दिस साइड वी आर गोना हैव अ ब्राइड एंट्री. सो ब्राइड साइड से जितने लोग हैं वो इस साइड यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं. एंड वंस अगेन आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट कि ये जो रेड कार्पेट एरिया है, प्लीज आप उस रेड कार्पेट एरिया के आसपास मत आइएगा. थोड़ा सा डिस्टेंस बना के रखिएगा, 2 हाथ की दूरी बना के रखिएगा इस रेड कार्पेट एरिया से, बिकॉज हमारी ग्रैंड एंट्री होगी ब्राइड एंड ग्रूम की एंड वी आर हैविंग अ स्पेशल इफेक्ट्स. तो उस स्पेशल इफेक्ट से आपको कोई नुकसान ना पहुंचे, आपके कपड़ों को कोई नुकसान ना पहुंचे. सो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि थोड़ी दूरी बना के रखें. एंड येस, वी आर ऑल सेट. एज आई कैन सी ऋषभ इज रेडी ओवर देयर एंड वी आर जस्ट वेटिंग फॉर कृति. कृति के आते ही वी विल बी हैविंग अ ग्रैंड एंट्री ओवर हियर. एंड आप सभी लोग को एक्साइटमेंट बिल्ड करनी है, हमारे साथ बने रहना है ताकि इस वेडिंग सेरेमनी को हम और भी स्पेशल बना सके आपके प्रेजेंस से, आपके प्यार से, आपके सपोर्ट से और आपके जोश के साथ. सो एक बार मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि इस ब्यूटीफुल से इवेंट के लिए सभी लोग, यानी यहाँ पे जितने भी हैं ब्राइड साइड से, ग्रूम साइड से, एक बार हमारे ग्रूम के लिए, क्योंकि मैं ग्रूम को यहाँ देख रही हूँ, सो एक बार ऋषभ के लिए एवरीवन इन द हाउस प्लीज गिव अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज. एक बार ऋषभ के लिए शोर मचा दीजिए, थोड़ा सा तालियां बजा दीजिए ताकि हम हमारे जो ग्रूम है यानी ऋषभ है उन्हें थोड़ा सा साथ देते हुए हम सब लोग यहाँ पे एक साथ कृति का वेट करेंगे ताकि कृति यहाँ पे आए एंड देन वी ऑल विल एंजॉय अ ग्रैंड जयमाल सेरेमनी ऑफ दीज 2 ब्यूटीफुल कपल्स जो बहुत जल्द एक दूसरे के हमेशा हमेशा के लिए हो जाएंगे. सो थैंक यू सो मच एवरीवन. आप सुन रहे हैं एंकर शालिनी को एंड मैं आपको अपडेट्स देती रहूंगी कि यहाँ क्या हो रहा है, कब हो रहा है, और बने रहिए हमारे साथ बिकॉज बहुत जल्द कृति हमारे बीच होंगी. सो थैंक यू सो मच एवरीवन एंड वंस अगेन आई वुड लाइक टू थैंक यू ऑल. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और आपको तहे दिल से शुक्रिया करूंगी कि आप लोग यहाँ पे आए हैं कृति और ऋषभ को ढेर सारा प्यार देने के लिए. सो थैंक यू सो मच. बी विद अस फॉर द ग्रैंड जयमाल सेरेमनी एंड अ ग्रैंड वेडिंग सेरेमनी ऑफ ऋषभ एंड कीर्ति. थैंक यू सो मच एवरीवन.